हेलो यार गाइस, क्या आप लोगों को भी अभी तक नहीं मिला इंडियन देसी सिमुलेटर 3D गेम का न्यू अपडेट, जिसके अंदर आ चुकी है भाई अपने निशु भाई का एक नया घर। और उसी के साथ इसी गेम के अंदर आपको देखने को मिलेगी निशु भाई की रियलिस्टिक मूर्ति। और भाई इसी अपडेट में निशु भाई की थार को भी ऐड कर दिया गया है। उसी के साथ निशु भाई के सारे ट्रैक्टर, बुलडोजर, टोचन किंग और दिलों की धड़कन को ऐड कर दिया गया है। तो ये अपडेट लेने के लिए आपको भाई वीडियो को लाइक करना पड़ेगा, चैनल को करना पड़ेगा फॉलो, और कमेंट बॉक्स के अंदर जल्दी से जल्दी निशु देशवाल लिख दो। फिर आपको कमेंट बॉक्स के अंदर मिलने वाली है एक अपडेट लिंक, वहां से गेम